एवं आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामने को आसी बर्तमान जहाँ सूचना मिली 48 घंटा जाए बर्षिब आज प्रबल वर्षा 5 जिला को येलो वार्निंग 48 घंटा जाए बर्षिब यापर कम वर्षार परिमाण 13 तारिख पुणी वर्षार परिमाण बढ़ आगामी 5 ରୁ 7 दिन जाए राज्य में आलुकारू मध्यम धरण वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग केन्द्र तेज केउँ जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। चलतु डेरी नक खबर उपर नजर पकड़ा। झारखंड उपर रही घूर्णिबलय उत्तर ओडिशा और छत्तीसगढ़ उपर सक्रिय रही यार प्रभाव खाँ बाँ प्रबल वर्षा सह अधिकांश स्थान में स्वल्प वर्षार संभावना रही। आज प्रबल वर्षा 5 जिला को सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर और केन्दुझर को येलो वार्निंग जारी कर यापर कमिब वर्षार परिमाण सेपटे चलित मौसमी ऋतु राज्य में एजाएँ 6% नियंटिया वर्षा रेकर्ड होती अंपटे तुआकु तुआ बर्षि घूर्णिबलय सक्रिय रही मौसमी प्रभाव राज्य में लगी रही वर्षा भाषिया तेला पानीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट आगक पानीपाग विभाग सटीक सूचना जानापी आम चैनल सहित जड़िए रुहतु। चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखरे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँद्वारा जब भी जेको लाटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण मैंने चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे।